मुझे यकीन है मुखौदा के पास कोई वजह जरूर होगी और हम उसमें अपनी टांग नहीं अड़ाएंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अब मुझे डिनर का बेसब्री से इंतजार रहेगा। हाँ, मैं समझ गया। वहाँ एक रेड बोर है और उसे देखकर लगता है वो बहुत गुस्से में है। बोर मतलब पिग? रेड बोर की वजह से रास्ता बदलने की कोई जरूरत नहीं। रेमोन, उसे हमारी तरफ भेज सकते हो? हाँ जरूर।